ये देखें माशाल्लाह टोली 14 तारीख 4 महीना 2019। इधर ही अंदर बनाना तो ये देखें माशाल्लाह बिल्कुल प्योर चीज़ें और प्योर खस्सी और बहुत ही खूबसूरत चीज़ें हैं, बिल्कुल एक नंबर चीज़ें हैं। राजनपुरी बकरे हैं माशाल्लाह, पाकिस्तान के हर किसी शहर में जा रहे हैं माशाल्लाह और सेहतमंद ग्रोथ। ये देखें और सारे खस्सी, ये चीज़ें देखें। एक पकड़ा नादर, ये चीज़ें देखें माशाल्लाह बिल्कुल खूबसूरत चीज़ें हैं। ये दांत खोला 6 दांत है, बाकी 2 दांत 4 दांत रले मिले हैं। इधर टोरी है यार, इधर यहाँ वाले इधर यहाँ वाले टोरी है उत्तर। हाँ उत्तर ठीक किया हमारा भी। ये चीज़ें देखें, अगर कोई भी आना चाहता है ना खस्सी कारोबार और बिज़नेस के लिए ख़रीदना चाह रहे हैं ना, इंशाल्लाह आप आएँ, आपको ये चीज़ें मिलेंगी। और सेल परचेज के लिए आप जिस तरह की भी सेटिंग करना चाह रहे हैं ना, इंशाल्लाह आप हमसे करें डील और उधर बेचें, इधर से हम भेज दिया करेंगे इंशाल्लाह। एक से बढ़कर एक बकरे भी होंगे, बकरियां, हर चीज़, हर किस्म का जानवर आपको अल्हम्दुलिल्लाह मिलेगा। और सेल परचेज के लिए आप जितने भी बकरियां लोगे ना, इंशाल्लाह आपको मिल जाएंगे। बिल्कुल खूबसूरत और बहुत ही आला किस्म के बकरे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास। ये देखें, जिस तरह का भी आप ख़रीदोगे, महंगा सस्ता हर किस्म का आपको मिलेगा और बिल्कुल मुनासिब कीमत और ख़ूबसूरत चीज़ें आपको मिलेंगी। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरे सारे, प्योर गुलाबी होंठ में। ये देखें, इसका नाक देखें बिल्कुल तोते की तरह और बिल्कुल बड़े साइज़ में और माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बकरे हैं। ये देखें आप, ये मेरा बड़ा भाई है नादर भाई। नादर है कि पकड़ा है बकरा है खड़े बड़ा, ये ब्लक में आ रहा है ना। ये देखें, इसका वज़न भी भारा बकरा है माशाल्लाह, ज़बरदस्त बकरा है, खूबसूरत। और जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और बहुत ही अच्छी वीडियो और बहुत ही अच्छी मालूमात मिलेगी। 15 तारीख 4 महीना 2019, 16 तारीख है माशाल्लाह। और बिल्कुल खूबसूरत किस्म के बकरे हैं, ये आप देख रहे हैं माशाल्लाह, और फुल साइज़ में और बिल्कुल खूबसूरत चीज़ें। ये देखें, और जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें। अगर कोई भी ख़रीदना चाह रहा है आप रब्ता करें, आपको ये मिल जाएंगे। आपको आना पड़ेगा डेरा गाजी खान में। आप जितने बकरे लोग हैं ना, आपको बड़े साइज़ में, छोटे साइज़ में अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म के मिलेंगे। और भारे से भारे बकरे, कम से कम बकरे, जिस रेंज का जानवर ख़रीदोगे ना वो आपको मिलेगा इंशाल्लाह।